एक गांव में एक मेहनती किसान रहता था। उसके खेत के पास से रोज एक ट्रेन गुजरती थी। एक दिन किसान ने देखा कि एक विशाल हाथी पटरियों के पास घायल पड़ा है। तभी दूर से ट्रेन की आवाज आई। किसान घबरा गया, लेकिन हिम्मत नहीं हारी। उसने हाथी को आवाज देकर उठाया और खेत की ओर ले गया। हाथी ने भी अपनी पूरी ताकत लगाई और पटरियों से हट गया। ट्रेन सुरक्षित निकल गई। कुछ दिनों बाद वही हाथी किसान के खेत में आया और अपनी सूंड से फल देकर धन्यवाद किया। सीख, दया और साहस हमेशा रंग